ये तरीका आपको सड़क दुर्घटना होने से बचा सकता है। सबसे पहले रामू ने ग्राइंडर मशीन से बाइक की असली ब्रेक पैडल को काटकर हटा दिया। काटने के बाद उसने एक मजबूत बोल्ट को उसे ब्रेक पैडल की रॉड पर सेट किया। फिर वेल्डिंग मशीन की मदद से उस बोल्ट को मजबूती से वेल्ड कर दिया। इसके बाद उसने एक मोटरसाइकिल फुटरेस्ट पैडल के ऊपर लगाया और नट कस कर उसे अच्छी तरह फिक्स कर दिया। अब बारी है टेस्ट करने की। देखा जा सकता है कि बदलाव के बाद ब्रेक पैडल का संपर्क बढ़ गया है। अब यह बिल्कुल भी नहीं फिसलती। सबसे खास बात यह है कि जब जरूरत न हो तो इसे ऊपर मोड़कर आसानी से वापस रखा भी जा सकता है। भारतीय कारीगरों की इस बेहतरीन कला और रचनात्मकता को सलाम।